नमस्कार, जय जोहार। आप देख रहे हैं जतन चंडिका न्यूज में मौली राठौर। अब समाचार विस्तार से। दिल्ली की सीमा पर आंदोलनरत किसानों के देशव्यापी चक्का जाम के आह्वान को समर्थन देते हुए आज राजनांदगांव नेशनल हाईवे पर भी किसान संगठन व कांग्रेस द्वारा चक्का जाम किया गया। 3 कृषि कानून को काला कानून बताते हुए इस कानून को वापस लेने के लिए दिल्ली की सीमा पर लगभग 3 माह से आंदोलन कर रहे हैं। किसानों ने 6 फरवरी को देशव्यापी चक्का जाम का आह्वान किया था। इस चक्का जाम को कांग्रेस सहित विभिन्न विपक्षी दलों ने अपना समर्थन दिया। सिख समुदाय के किसानों ने भी तीनों बिल का विरोध किया और किसानों को समर्थन दिया। राजनांदगांव में भी जिला किसान संघ के द्वारा दिल्ली किसान आंदोलन को समर्थन देते हुए राष्ट्रीय राजमार्ग पर चक्का जाम किया गया। चक्का जाम से पूर्व किसानों ने नेशनल हाईवे के समीप सभा की। किसानों को चक्का जाम करने से पूर्व ही कांग्रेस के पदाधिकारी व कार्यकर्ता सड़क पर उतर आए और किसानों के आंदोलन को समर्थन देते हुए चक्का जाम शुरू कर दिया। सभा करने के बाद किसान संगठन भी सड़क पर उतरा और चक्का जाम किया गया। इस दौरान कांग्रेस के लोग भी किसानों के साथ शामिल होकर सड़क पर बैठ गए। चक्का जाम को समर्थन देते हुए राजनांदगांव की महापौर श्रीमती हेमा देशमुख, राज्य अल्पसंख्यक आयोग के सदस्य हफीज खान सहित विभिन्न कांग्रेसी पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए तीनों कृषि कानून को वापस लेने की मांग की है। वहीं जिला किसान संघ के संयोजक सुदेश टीकम ने कहा कि जब तक यह काला कानून वापस नहीं लिया जाता तब तक किसान संगठन आंदोलन करेगा। किसानों के चक्का जाम के आह्वान को देखते हुए बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात किया गया था। चक्का जाम के दौरान नेशनल हाईवे पर लगभग 3 घंटे तक वाहनों की लंबी कतार लगी रही। वहीं एम्बुलेंस को भी बमुश्किल रास्ता मिल पाया। राजनांदगांव से पार्टी होगी ना कांग्रेस होगी, मगर यहाँ कांग्रेस बहुताया रूप से दिखाई दे रही है। देखिए, ये क्या बोलते हैं, हमने कतई नहीं कहा कि हमें किसी का समर्थन नहीं चाहिए। हमें तो सभी का समर्थन चाहिए। भाजपा और प्रधानमंत्री जी का समर्थन मिल जाए तो सारा झगड़ा ही खत्म हो जाए, है ना। आज के आंदोलन को, है ना, देश की प्रमुख भूपेश बघेल जिंदाबाद का नारा लग रहा है यहाँ पर। फिर धान खरीदी का मुद्दा आप किसान मोर्चा ने भी निकाला है और वहाँ पर यहाँ समर्थन भी कर रहे हैं। देखिए, आज का जो आंदोलन है राष्ट्रीय आह्वान पर 3 काले कानूनों की वापसी और समर्थन मूल्य गारंटी कानून के लिए जो देश भर में किसान आंदोलन चल रहा है ना, उस आह्वान पे आज यहाँ पर चक्का जाम हम किए हुए हैं। और जितने भी, ये सूची है हमारे पास, है ना, जितने भी संगठन और पार्टियों ने, जिला कांग्रेस कमेटी, राजनांदगांव, छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा, सर्व आदिवासी समाज, आम आदमी पार्टी, बसपा, API, C2, बौद्ध कल्याण समिति, NSUI, ब्लॉक कांग्रेस कमेटी, खैरागढ़ ब्लॉक कांग्रेस कमेटी छुरिया, है ना, इन तमाम संगठनों का हम धन्यवाद करते हैं। और हम ये आह्वान करते हैं कि भाई हमारी मांगों का भारतीय जनता पार्टी भी, प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी, वो भी समर्थन करें और तत्काल हमारी मांगों को पूरा करके आंदोलन खत्म करें। हमें तो समाज के हर तबके का सहयोग चाहिए, हर तबके का समर्थन चाहिए। उसनू कैंसल कराने वास्ते असी पंजाबी तन मन ते धन तो पूरा जोर ला रहे हैं। राजनांदगांव दे विच असी जी रोड जाम किया है। जो भी किसान वीर ने उन्हां दे खातर यह फांसी का फंदा है। ये कानून नूं रद्द करने वास्ते सरकार ते पूरा जोर पाया जाएगा। दिल्ली किसान संघर्ष के नाल असी राजनांदगांव तो ही अपने संघर्ष के नाल जुड़े हुए हैं ते किसानों वास्ते 12 बजे तो लैके 3 बजे तक जी रोड जाम रखा जाएगा। मैं सरदार अमरजीत सिंह, किसान यूनियन। आज बैठे हुए हैं, आज जो नए कानून बना रहे हैं कृषि प्रधान देश के लिए, इन्हें क्या मालूम कि 180 दिन तक इसी धरती पे खुले आसमान के नीचे रात दिन पसीना बहा के जो फसल तैयार की जाती, जो लोगों के पेट पाले जाते हैं, वो कैसे तैयार होती है। ये तो 2 मिनट खा के पचा लेते हैं, पर उनसे पूछ के देखो जो रात दिन खुले आसमान के नीचे अपने खेतों में बैठे होते हैं और देश की सेवा, देश के पेट पालने के लिए। ये फैक्ट्रियों में तैयार होने वाला अनाज नहीं है, ये खेतों में उगने वाला अनाज है। जहाँ रात दिन किसान अपना खून पसीना बहाता है, तब जाके यहाँ सबके पेट पलते हैं। और ये कानून उनके खिलाफ बना रहे हैं। ये कहाँ से ले आएंगे अनाज, जिस दिन ये फैक्ट्रियों से नहीं निकलेगा ये अनाज तो खेतों से ही निकलेगा, जहाँ मर्जी कर लो। ये अनपढ़ आदमी ये राजा आज बन के बैठ गए हैं, ये किसानों से टकराने चले हैं। किसान तो रात दिन उसी आसमान के नीचे खुले आसमान में बैठा होता है,
उसे क्या पता ये डरा रहे हैं पानी से, ये डरा रहे आंसू वाले गोलों से, इन्हें क्या मालूम, ये तो रात दिन उसी पे पलते रहते हैं ये तो। दिल्ली में किसान मन पिछले कई दिन से आंदोलनरत है। जो केंद्र के नरेंद्र मोदी है, जो सरकार है भाजपा के, वह 3 कानून जो पास करे हैं वो लोग वापस लेकर। और मैं तो यही बोलना चाहूँ कि जब भी कोई कानून पास करते, जब भी कोई कानून लाते तो जे वर्ग के लिए कानून लाता तो वर्ग के फायदा के लिए लाते, लेकिन जे वर्ग के लिए कानून ला है वही वर्ग खुश नहीं है, किसान मन खुश नहीं है। किसान मन चाहते कि 3 जो काला कानून पास करे और वापस लेना चाहिए। तो नरेंद्र मोदी जिला में अपील करना चाहता हूँ, यहाँ चक्का जाम के समर्थन में हमन भी आह्वान कि 3 जो कानून जो ला है वो वापस ले। और जब ये जेकर लिए लागू करे वही वर्ग में खुश नहीं है तो पता नहीं काकर लिए वो 3 कानून जो ला है वो का पूंजीपतियों के लिए ला है कि उद्योगपति के ला है, ये समझ से परे है। अगर ऐसे है तो निश्चित रूप से हम किसानों के समर्थन में है। पहली किसान है ओकर बाद तो पूंजीपति मन भी किसान मन के ही देन से ओकर घर के। हमारे विधायक लोग भी अपने अपने क्षेत्रों में और जहाँ जहाँ उनको आंदोलन में सम्मिलित होने को कहा गया है वहाँ पर वो अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं। चक्का जाम में हाँ बिल्कुल समर्थन है। इस देश का ढांचा है किसान, किसानों के बिना सरकार अधूरा है। और किसान अगर तकलीफ में है, किसान अगर नाराज है तो किसानों के साथ आम आदमी पार्टी खड़ी है और हम उसका पूरा समर्थन करते हैं। किसान और कांग्रेसी नेताओं के द्वारा किसी बिल को विरोध में यहाँ पे चक्का जाम किया गया है, लेकिन हमने पहले ही यहाँ पे रोड को डाइवर्ट कर दिया है, जिससे आम जनता को कोई परेशानी नहीं हो रही है। इसके अलावा जो यहाँ से एम्बुलेंस और जो स्कूल बसें वगैरह हैं उसको यहाँ पे किसान लोग जाने दे रहे हैं, जिससे पब्लिक को कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आ रही है। सबको शांतिपूर्ण ही रहा है पूरा कार्यक्रम और हमने पूरे बल यहाँ पर लगा दिया है।